डॉक्टर, मेरे बच्चे को फ्रीक्वेंटली खांसी होती है, मैं क्या करूं? तो आप पहले ये समझिए कि हमारे बच्चे को खांसी हो क्यों रही है। मोस्ट कॉमनली बच्चों को रिपीटेड खांसी फ्लू के कारण होती है और ये किसी एलर्जी या पॉल्यूशन की वजह से भी हो सकती है। अगर आपके बच्चे की माइल्ड टू मॉडरेट खांसी को 7 दिन से ज़्यादा हो गए हैं तो आप तुरंत डॉक्टर को कंसल्ट करिए। और अगर आपके बच्चे को साथ में बुखार भी है और उसको सांस लेने में भी तकलीफ है, तब तो आप फिर इमीडिएटली डॉक्टर को कंसल्ट करिए। बच्चे की खांसी के लिए कुछ ऐसी रेमेडीज भी हैं जो आप घर में ट्राई कर सकते हैं। बच्चे को आप स्टीम दे सकते हैं। इसके लिए आप एक इलेक्ट्रिक स्टीमर आता है, वो यूज़ कर सकते हैं। बच्चे का आप लिक्विड इनटेक को बढ़ा दीजिए अगर वो 6 मंथ के ऊपर है।